अगर आप मेरा वीडियो देखते हो तो आपको मालूम हुआ कि आज से 2 दिन पहले हमने मटकों का यूज करके एक फ्रिज बनाया था और उसके अंदर कुछ फल और सब्जियों को डालकर 2 दिनों के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था, यह देखने के लिए कि ये इसमें सरवाइव कर पाता है या नहीं। तो आज है तीसरा दिन, तो चलो देखते हैं कि इसके अंदर फल और सब्जियां सरवाइव कर पाया है या नहीं। तो सबसे पहले हमने निकाला संतरे को और संतरे का हालत आप खुद देख सकते हो, ये बिल्कुल काला पड़ चुका है। अंगूर भी खराब होना चालू हो चुका है और इसके ऊपर भूरिया भी लग चुका है और परवल तो बिल्कुल सूख चुका है, बस खीरे को छोड़कर, क्योंकि खीरा के अंदर बहुत ज्यादा पानी होता है इसीलिए वो इसके अंदर नहीं खराब हुआ है। तो अगर आप इस वीडियो पर 100 के लाइक कर देते हो तो मैं इस मटके का यूज करके आपको इसके अंदर बर्फ जमा कर दिखाऊंगा।